मम्मी वास्ते तो ना हुई तेरी माँ को वो बड़ो पलट जा। चाची अरे बहन चौथ चल जा। कहने की तो हुई ये थारी चोरी का पोस्ट। नाना ताई गाड़ दुकड़ से काम कौन चाला है। अगर कब्जी हो रही है, अगर चिमटो दे कहीं कब्जी तोड़ दे और तेरे ते नहीं टूटा तो मेरे कन भेज दे। एक झटका में पेट सफा और रोग दफा। सीधी नु बोली चाचा कब्जी टूट गई चाचा वास्त कने हुइया चाचा।